संसद का बजट सत्र शुरू होने से पहले केंद्र सरकार ने सोमवार को सर्वदलीय बैठक बुलाई है। सर्वदलीय बैठक बुलाए जाने का उद्देश्य संसद की कार्रवाई का सुचारू संचालन सुनिश्चित करना है। संसद के एनेक्सी भवन में आयोजित होने वाली सर्वदलीय बैठक में विपक्षी दल उन विषयों को रखेंगे जिन पर वो बजट सत्र के दौरान चर्चा चाहते हैं। मालूम हो कि बजट सत्र 31 जनवरी से शुरू हो रहा है और इसी दिन आर्थिक सर्वे की रिपोर्ट भी पेश की जाएगी, जबकि 1 फरवरी को केंद्रीय बजट पेश किया जाएगा।